हे गाइस, ईपीएस टेक्नोलॉजी चैनल में आपका स्वागत है। तो आप ये देख रहे हैं कि ये चार्जिंग मैग्नेट चार्जिंग मशीन है और इसमें जो नीचे आप देख रहे हैं कैपेसिटर लगे हुए हैं और एक ट्रांसफार्मर होता है और एक मैग्नेट की कॉइल होती है। ठीक है, तो आप कैपेसिटर को, अगर आपके पास छोटे कैपेसिटर हैं तो पहले आप उसको पैरेलल में लगाएंगे। पैरेलल में लगाने के बाद उसको सीरीज़ में जोड़ देंगे तो आपका जो कैपेसिटर की कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी। और अगर आपके पास बड़े कैपेसिटर है तो आपको सारे कैपेसिटर को सीरीज़ में लगा के आप जोड़ सकते हैं। तो ये मैग्नेट चार्जिंग मशीन अगर आपको चाहिए तो आप हमसे परचेज़ कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।